मंकी डी ड्रैगन और सैंक्स दो ऐसे कैरेक्टर हैं जो बहुत रेयरली दिखाए जाते हैं, और उससे भी ज्यादा ये है कि ड्रैगन डेविल फ्रूट यूजर है या नहीं, अगर है तो वो कौन सा डेविल फ्रूट पजेस करता है, आइए जानते हैं। दोस्तों, डेविल फ्रूट वन पीस का मेजर प्लॉट है। स्टार्टिंग के एपिसोड में लूफी का डेविल फ्रूट पैरामीशियस टाइप है पता चला। फिर सीरीज में एंट्री होती है लॉगे टाइप फ्रूट की। लॉगे टाइप डेविल फ्रूट काफी पावरफुल है और एट सम पॉइंट सारे फैंस को यही लगता था कि लॉगे टाइप सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट डेविल फ्रूट है, लेकिन वानो आर्क के बाद अब सीरीज में पावरफुल डेविल फ्रूट जोन टाइप डेविल फ्रूट पर फोकस कर दिया गया है, और उसमें भी मिथिकल जोन टाइप। लूफी का भी मिथिकल जोन टाइप ही है, जो हमें 1000 एपिसोड के बाद पता चला। वहीं सैन गोकू का भी मिथिकल जोन टाइप फ्रूट ही है, और 5 एल्डर्स के पास भी मिथिकल जोन टाइप ही है। मार्को और यामाटो के पास भी मिथिकल जोन टाइप है। अब इतने पावरफुल कैरेक्टर के पास मिथिकल जोन टाइप है, तो मंकी डी ड्रैगन का भी मिथिकल जोन टाइप डेविल फ्रूट होना चाहिए। अब ये कौन सा मॉडल है वो तो अपन को आगे ही पता चलेगा।